Welcome to the celebration of indoor and outdoor living in a city that is known for its green view and low-rise development. आज इस वीडियो में आप देखेंगे एक amazing collaboration जहां पर architectural design meet करता है एक perfect landscape और एक perfect location के साथ. So this is what you are going to experience in today's video. We are at Rizlan Sky Mansion. इस वीडियो के अंदर आज आप देखेंगे एक पेंट हाउस दैट इज स्प्रेड अक्रॉस 9500 स्क्वायर फीट ट्रिप्लेक्स पेंट हाउस है. सो बी प्रिपेयर्ड टू एक्सपीरियंस द वाव. Rizlan Sky Mansion is an ultra-luxury residential project in South Delhi. Developers started offering possession starting November 2023. Rizlan Sky Mansion is dedicated to 152 units of lavish 3BHK and 4BHK residences as well as 8 units of extravagant triplex penthouses. Featuring 24/7 concierge service, private fine dining with master chef from 5-star hotel, French landscape, imported smart technology and a whopping 1 lakh square feet of world-class amenity. With 1700 square feet of gym and temperature controlled swimming pool. If we talk about the numbers, 4 acre ke land parcel mein sirf 4 residential towers hain with 160 units. 3 level of car parking with 500 parking slots. Tower A is dedicated for 4BHK measuring 4000 square feet and remaining 3 towers are for 3BHK measuring approximately 3300 square feet. There are just 2 units per floor with 3 left. These penthouses are on the top 3 floors. Penthouse ko dekhne se pehle main aapko यहाँ पर एक ओवरव्यू देना चाहूँगा ताकि आप इसको कोरिलेट कर पाएँ. सो पूरा जो पेंट हाउस है ये 3 लेवल्स के ऊपर डिवाइडेड है. द लोअर लेवल विच इज़ ऑन द 24th फ्लोर, यहाँ पर आपको मिलता है एक अमेजिंग लिविंग डाइनिंग स्पेस, पाउडर रूम, किचन और एक बेडरूम. तीनों फ्लोर आपस में इंटरकनेक्टेड है वाया स्टेयरकेस एंड द प्राइवेट लिफ्ट. इसके बाद वंस वी रीच द अपर लेवल, यहाँ पर आपको एक फैमिली लॉन्च मिलता है अलॉन्ग विथ 4 बेडरूम्स. एंड वंस वी रीच ऑन द टॉप लेवल, वहाँ पर आपको मिलता है एक मल्टीपर्पज हॉल. सो अगेन दैट कुड बिकम योर पार्टी स्पेस एंड इट कम्स विद द आउटडोर स्पेस. सो राइट नाउ वी आर इन द लेफ्ट लॉबी एरिया. हर फ्लोर पे 2 अपार्टमेंट्स हैं. ये जो पेंट हाउस हैं दीज आर एक्चुअली ऑन द 24th to 26th लेवल. सो अंदर भी लिफ्ट का प्रोविजन है और अगर आप बाहर से किसी गेस्ट को अटेंड करना चाहते हैं तो अगेन यहाँ पर भी लिफ्ट का प्रोविजन दिया गया है. हर फ्लोर पे 2 फ्लैट और 3 लिफ्ट का प्रोविजन है. 2 लिफ्ट्स आर एग्जैक्टली इन दिस एरिया. देर इज़ 1 मोर लिफ्ट दैट इज़ कनेक्टेड विद द सर्विस एरिया, जो बाहर से सर्विस एरिया में यूटिलिटी एरिया में आपको डायरेक्ट कनेक्टिविटी देती है. नाउ कम ऑन लेट्स स्टार्ट दिस टूर. Once you enter this penthouse, you are welcomed by this massive double-heighted entrance foyer, जिसकी height है approximately 24 feet. These are ready-to-move-in units, so they come semi-furnished with a centrally air-conditioned unit and marble flooring throughout. The kitchen is going to be a state-of-art kitchen. Washroom comes with all the fixtures. This floor is all about hosting and creating a family bond. This is the floor where you would be spending most of your time, and that's the reason almost 70% of the floor plate is dedicated for living, dining and lounge area. Har cheeze matter karti hai, especially if I talk about the floor to ceiling height, that is 12 feet jo pure ghar ke andar milti hai, which is rare to find in South Delhi because abhi tak jo permissible limit thi दिल्ली के लो राइज डेवलपमेंट में दैट वॉज 15 मीटर, अब जाकर वो बड़ी है 18 मीटर हुई है, जिसकी वजह से अब वहाँ पर आपको 9.5 या 10 फीट तक की हाइट मिलती है. बट स्टिल जो पुरानी डेवलपमेंट है वहाँ पर अभी भी आपको 9 या 8.5 फुट तक की हाइट मिलती है. सो जब हम साउथ दिल्ली की बात कर रहे हैं तो ऑब्वियसली यहाँ पर व्यू के साथ साथ इनडोर स्पेस भी मैटर करता है, बिकॉज एक्सटर्नल जो स्पेस है उसका मैं आपको एक ग्लिम्स देता हूँ अभी.
So right now we are on the 24th floor, and this is what you are going to experience throughout your lifetime, because this is a balcony which is on the north side. अब मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि ये जो प्रॉपर्टी है, इट्स अ परफेक्ट कोलैबोरेशन बिटवीन कंस्ट्रक्शन एंड फ्रॉम एन आर्किटेक्चर पॉइंट ऑफ व्यू. बिकॉज अगर आप इस पूरे ओरिएंटेशन देखें इस पेंट हाउस की, तो जितनी भी साउथ की बालकनी है, दैट्स ऑन दी अदर साइड. सो जितना भी सन है, हार्श सन है, वो प्रॉपर्टी के रेयर सेक्शन में फॉल करता है. सो आपका ये वाला जो स्पेस है, इट्स गोइंग टू बी कूल फॉर मोस्ट ऑफ द टाइम. दोनों साइड बैल्कनीज हैं, दोनों साइड क्रॉस वेंटिलेशन बहुत अच्छी है, तो पूरे फ्लैट का एस्थेटिक बहुत अच्छा है. इस वाले लेवल पर आपको सामने स्टेयरकेस पैसेज मिल जाता है, एंड अलोंग विद द प्राइवेट लिफ्ट, जो तीनों फ्लोर्स में आपस में इंटरकनेक्टेड है. दिस बिकम्स द पाउडर एरिया, एंड नाउ वी आर एंटरिंग द किचन एरिया. तो किचन में आपको एक पॉकेट स्लाइडर मिलता है, जिसकी वजह से आपका ये जो किचन है, ये एक प्राइवेट स्पेस में कन्वर्ट हो सकता है, बिकॉज मोस्ट ऑफ द पीपल डोंट लाइक द ओपन किचन कॉन्सेप्ट. सो इस किचन एरिया के जस्ट एडजस्टिंग पीछे की तरफ एक यूटिलिटी बालकनी है, जो आगे जाकर स्टाफ क्वार्टर और स्टाफ वॉशरूम से कनेक्टेड है. सो आप अपने घर में जितना भी सप्लाई लेकर आ रहे हैं, लिटरली उसको सर्विस लिफ्ट से लेकर आ सकते हैं और इस एरिया में डायरेक्टली एंटर कर सकते हैं. एंड इवन इफ़ यू आर प्लानिंग फॉर अ वेकेशन, यू कैन लॉक दिस स्पेस, सो दिस बिकम्स द एंटायर प्राइवेट एरिया. सो किचन आपको कम्प्लीटली डन अप मिलेगा. सो इसके अंदर गैस सेंसर से लेके ऑलमोस्ट अभी जो आप देख रहे हैं, ये एक एक्चुअल वर्जन है, बिकॉज इसी स्टेट में यहाँ पर जो पेंट हाउस है वो डिलीवर होगा. ऑब्वियसली कस्टमर विल गेट इट चेंज बेस्ड ऑन देयर टेस्ट एंड देयर प्रेफरेंस. सो इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप हटवा भी सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो एड ऑन भी कर सकते हैं. इट कम्स विद अ प्राइवेट पैंट्री एरिया, सो जो आपका एक तरह से किचन के अंदर स्टोरेज एरिया का काम करता है. और इसमें आप जो वेट एरिया है, उसको आप यहाँ पर शिफ्ट कर सकते हैं. सो जितना भी क्लीनिंग है, वो यहाँ पर हो सकती है. सो वी आर डन विद द एंटायर लिविंग डाइनिंग किचन स्पेस. नाउ वी आर मूविंग टूवर्ड्स द फर्स्ट बेडरूम. इस टाइप के आपको एक और बेडरूम मिलेगा, जो इससे अपर लेवल पे होगा. सो इस बेडरूम में बालकनी एरिया टोटली सेपरेट है, बिकॉज आगे जो बालकनी थी, दैट वाज अ रनिंग बालकनी व्हिच वाज कनेक्टेड इन द लिविंग एंड डाइनिंग एरिया स्पेस. किचन का यूटिलिटी एरिया की बालकनी सेपरेट डायरेक्शन में थी, दैट्स फेसिंग टूवर्ड्स द साउथ डायरेक्शन. इस बेडरूम के अंदर आपको दो जगह पे क्लोजेट स्पेस मिलता है. सो दिस कैन बिकम योर स्टडी एरिया अगर आप वर्क फ्रॉम होम करते हैं, होम ऑफिस. एंड इस एरिया से अगर आप आगे की तरफ आते हैं, दिस बिकम्स योर वॉक थ्रू क्लॉजेट. सो इसमें एक कॉर्नर पे आपका ड्रेसर हो सकता है. ऑन द अदर सेक्शन दिस कुड बिकम योर क्लॉजेट एरिया. नाउ दिस बिकम्स द अटैच वॉशरूम. स्पेस इसके अंदर इतना दिया गया है कि आप चाहें तो इसके अंदर एक बाथ टब प्लेस कर सकते हैं, बिकॉज बीच में पॉकेट स्लाइडर्स आ जाते हैं ग्लास पार्टीशंस के साथ. और इस डायरेक्शन में आपको मिलता है एक सेपरेट यूटिलिटी एरिया. सो व्हेनेवर यू वांट, यू कैन टेक अ सन बाथ इन दिस सेक्शन. तो अब हम आ गए हैं इसके फर्स्ट फ्लोर पे, जो लिटरली आपका प्राइवेट स्पेस है, बिकॉज इस फ्लोर के ऊपर है सिर्फ एक लॉन्ज एरिया, दो मल्टीपर्पज एरिया, जिनको आप पूजा रूम या स्टोर रूम के हिसाब से यूटिलाइज कर सकते हैं, और हैं चार बेडरूम्स. इस लेवल का ये फर्स्ट बेडरूम है. दिस कुड बी योर गेस्ट बेडरूम, बिकॉज कंपैरेटिवली थोड़ा सा छोटा साइज है इस बेडरूम का, और ये पूरे घर का सबसे छोटा बेडरूम था. लॉन्ज एरिया से आगे की तरफ जो बालकनी है, ये एक रनिंग बालकनी है, जो आगे जाकर एक और बेडरूम के साथ कनेक्टेड है. व्यू का ही चार्म है और व्यू के ही पैसे हैं. सो दैट्स व्हाट यू एक्चुअली पे फॉर. नाउ मूविंग टूवर्ड्स द अदर डायरेक्शन ऑफ दिस पेंट हाउस. ये एक मल्टीपर्पज रूम है. दिस कैन ऑल्सो बी कन्वर्टेड इन टू अ पैंट्री स्पेस फॉर दिस लेवल, और दिस कुड बी योर सेकेंड किचन फॉर सम स्पेशल रिक्वायरमेंट्स, जैसा होता है कुछ घरों में, जैसे वेज अलग बनता है और नॉन वेज अलग बनता है. एंड फॉर दैट रीजन देर इज अ प्रोविजन फॉर वाटर कनेक्शन एंड ड्रेनेज इन दिस रूम.
This is the second master bedroom of this penthouse. A similar size bedroom was on the lower level. Entire flat is well lit because of the balconies in both the direction. Washroom completely done up rahenge. अब यहाँ से बढ़ते हैं towards the third bedroom. बीच में आपका ये एक passage रहेगा. इसके बाद अब यहाँ से आगे आते हैं इस room की तरफ. अब इस बेडरूम के साथ भी आपको एक वॉक इन क्लोजेट मिलता है और साथ में मिलता है अटैच वॉशरूम. ये अगेन एक रनिंग बैल्कनी है जो पूरे सर्विस एरिया में कनेक्टेड है. अगर हम लेंथ की बात करें तो ऑलमोस्ट 50 फीट है ये, जो इस पूरे सेक्शन को कवर करता है. फोर्थ बेडरूम तक जाने के लिए आपको बीच में अगेन एक पैसेज मिलता है, सो दैट गिव्स यू दैट एक्स्ट्रा प्राइवेसी विच इज़ रिक्वायर्ड. बीच में एक नेच एरिया आता है, इसको आप चाहें तो एज अ पूजा रूम की तरह यूटिलाइज कर सकते हैं या फिर यहाँ पर अगेन क्लोजेट सेक्शन ऐड ऑन कर सकते हैं. इससे नीचे वाले लेवल पर जो आपने बेडरूम देखा था वो कंपैरेटिवली इससे थोड़ा सा बड़ा था. ओरिएंटेशन एग्जैक्टली वैसे ही है जैसा इससे नीचे वाले लेवल पर था. लेफ्ट में आपको एक प्राइवेट स्पेस मिलता है, दैट्स द बालकनी अटैच विद दिस स्पेस. अब इसके बाद यहाँ से आगे का जो सेक्शन है दैट्स द एग्जैक्ट रेप्लिका विच वॉज ऑन द ग्राउंड लेवल, जो इसका नीचे वाला लेवल था. बीच में आपको मिलता है ये पूरा वॉक थ्रू क्लोजेट, लेफ्ट में ड्रेसर, राइट में क्लोजेट, एंड दिस इज द अटैच वॉशरूम. और अगेन पार्टीशन एग्जैक्टली वैसे ही है. सो अब यहाँ से हम पहुँच गए हैं फाइनली टॉप लेवल पर. अगेन दिस कैन बी योर प्राइवेट स्पेस और योर पार्टी स्पेस, डिपेंड्स ऑन द फैमिली दैट्स गोइंग टू टेक द पोजेशन ऑफ दिस पेंट हाउस. अब ये वाला जो गेट है ये एक तरह से पूरे फ्लैट का सेकेंडरी एंट्रेंस गेट है. जो इसका पहला लेवल था दैट वॉज ऑन द 24th लेवल. राइट नाउ वी आर ऑन द 26th फ्लोर. तो ये एक तरह से कह सकते हैं अगर आप सिर्फ घर में कोई गेट टुगेदर कर रहे हैं, आप अपने गेस्ट को डायरेक्टली इसी स्पेस पे इनवाइट करना चाहते हैं, तो वो डायरेक्टली इस गेट से इस एरिया के अंदर एंटर कर सकते हैं. इस लेवल के ऊपर अगर हम बात करें तो आउटडोर स्पेस है और एक बेडरूम है जो काइंड ऑफ थर्ड मास्टर बेडरूम है पूरे इस फ्लैट का. आइए देखते हैं. सो दिस वुड बी द फिफ्थ एंड द लास्ट बेडरूम ऑफ दिस पेंट हाउस. इमेजिन वेकिंग अप विद दिस व्यू. सो दिस वुड बी द व्यू facing towards the entire Chhatarpur Greens. आज weather थोड़ा सा साफ है, I'm not too sure whether आप focus कर पा रहे होंगे या नहीं. That's the Qutub Minar. और आज weather इतना ज़्यादा clean है, अगर आप focus थोड़ा सा और कर पाएँ तो आप North Delhi का TV Tower भी देख सकते हैं. और अगर हम इस direction में चले जाएँ so that's the entire Gurgaon. और अगर हम इसकी दूसरी वाली balcony में जाएँ तो वहाँ से आपको पूरा फरीदाबाद और गुड़गांव का व्यू मिलता है. इस तरफ अगर हम देखें तो यहाँ से ऑन एनी गिवन डे आप सुपरटेक सुपरनोवा, दैट इज़ सुपरटेक सुपरनोवा, उसी के जस्ट पीछे ATS नाइट ब्रिज है और पूरा नोएडा की स्काईलाइन है. अभी इसका जो लास्ट सेक्शन है वो तो अभी आपने देखा नहीं है बिकॉज दिस वॉज जस्ट द झांकी. पेंट हाउस का लास्ट सेक्शन है अभी बाकी. अब इस वाले स्पेस में, अब ये आपके ऊपर है आप इस स्पेस को किस तरह से यूटिलाइज करते हैं. बिकॉज बहुत सारे लोग इसको एज अ फैमिली लॉन्च की तरह ले सकते हैं या फिर इसको एक तरह से जिम एरिया की तरह यूटिलाइज कर सकते हैं पूरे इस लेवल को. डिपेंड करता है फैमिली टू फैमिली क्या उनकी चॉइसेस हैं. आपको शायद माइक की आवाज़ में हवा की साएं साएं आवाज़ सुनाई भी दे रही होगी, सो ये एक बहुत अच्छी बात है बिकॉज क्रॉस वेंटिलेशन बहुत अच्छी है इस पूरे लोकेशन में. बिकॉज लिटरली कोई ऑब्स्ट्रक्शन है ही नहीं. बिकॉज अगर हम इस डायरेक्शन की बात करें सो दैट्स द साउथ एरिया. पीछे अगेन ओपन और इन्फिनाइट व्यू है. एंड दिस इज योर प्राइवेट स्प्लैश पूल ऑफ 26 फुट लेंथ विद सनडेक एरिया. सो दैट्स इट फोक्स, दिस वाज द पेंट हाउस स्प्रेड अक्रॉस 9500 स्क्वायर फीट. गिव्स यू इंडोर एंड आउटडोर लिविंग प्लेजर, दैट टू इन द विसिनिटी ऑफ साउथ दिल्ली. कॉस्टिंग की अगर हम बात करें तो ऑलमोस्ट 20 CR टच कर जाती है प्राइसिंग. सो इफ यू आर प्लानिंग फॉर अ साइट विजिट देन मेक श्योर यू गिव अस अ कॉल एट द नंबर मेंशन बिलो बिकॉज दिस इज स्ट्रिक्टली बाय इनवाइट. आज के लिए बस इतना ही. दिस इज पवन सैनी साइनिंग ऑफ फॉर द डे.